हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे आप सब, उम्मीद करता हूँ कि सब खैर से होंगे। तो आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि आप साउंड इफेक्ट किस तरह डाउनलोड कर सकते हो। उससे पहले आप मेरे चैनल पर नया हो, मेरे चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ टेलीग्राम। तो आपको अपना टेलीग्राम ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पर सर्च करना है नासिर मिर्च सर्च करने के बाद यहाँ पर आपका इंटरफेस आ जाएगा, जो आपको यहाँ पर सब कुछ डाउनलोड यहाँ पर कर सकते हो। अवेलेबल है आज सब, जो आपको थंबनेल के लिए जो भी आपकी मैं ये सहूलत मुकम्मल कर देता हूँ। थंबनेल कोई वॉश वगैरह कोई भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो।